साथियों दिन का 1:30 बजने वाला है, मतलब 1:30 और गाड़ी देखिए लोडिंग में लग गई है। तो इसमें गन्ना रोकने के लिए कितनी बढ़िया तरीके कला से को खड़े हैं। उसके बाद जैसे कि आती है, हाइट ना करी जाए तो गन्ना जाएगा 100 कुंटल। देखो देखो भाई कितनी क्या कलाकारी इसमें। काम तो 2 आदमी कर रहे हैं और मशीन हो गया। गाड़ी लोड दें 10 गाड़ी में पैसा कमा रहे हैं ये लोग। देखो बिल्कुल खड़ा रो फिर रखो है कहीं। लेकिन एक बात, ये फूल वूल दिल खुश कर देते हैं। कितनी बढ़िया सरसों है। चलो भाई लोड हो रही, निकलना है फैक्ट्री के लिए। जय श्री राम।